Presenting Solitude Education app, available on Google Play Store. Download now. Hello friends, welcome to the Solitude Education. Now started our next question. Riveted and bolted connection पढ़ रहे हैं और rivet and bolted connection के अंदर and this is next question. और बच्चे ये जो क्वेश्चन है, now this question is coming in SSC 2014 2014 में ये क्वेश्चन आया था. 40 नंबर का प्रॉब्लम था, लेकिन प्रॉब्लम था WSM वर्किंग स्ट्रेस मेथड से. और इसी तरह के क्वेश्चन जनरली आपसे एग्जाम में भी पूछे जाते हैं. ठीक है, पढ़ो क्वेश्चन को. क्वेश्चन क्या है, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है. A single riveted lap joint is used to connect 12 mm thick plate by providing 20 mm diameter rivet at 50 mm pitch. ठीक है, दो प्लेट्स हैं जिनकी थिकनेस कितनी है बच्चे, 12 mm थिकनेस है. कितनी है, 12 mm थिकनेस है. उनको 20 mm डायमीटर रिवेट से कनेक्ट किया गया है. दे आर कनेक्टेड विद 20 mm डायमीटर, 20 mm की रिवेट से उनको कनेक्ट किया गया आपस में. एट 50 mm पिच, पिच कितनी है, 50 mm. डिटरमाइन द स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट एंड जॉइंट एफिशिएंसी. जॉइंट की स्ट्रेंथ बतानी है और एफिशिएंसी बतानी है. अगर वर्किंग स्ट्रेस इन शियर दिया हुआ है, गिवन जो इन्फॉर्मेशन है बच्चे, नाउ गिवन इन्फॉर्मेशन के हिसाब से मैं आपको बता देता हूं. वर्किंग स्ट्रेस इन शियर यानी कि शियरिंग स्ट्रेस दी है एक तरह से, यानी कि सिग्मा एस की वैल्यू दी है, वो कितनी है, दैट इज ऑफ 80 न्यूटन पर mm स्क्वायर. ठीक है, नाउ दिस इज द वर्किंग शियर स्ट्रेस. वर्किंग स्ट्रेस इन बियरिंग कितनी है रिवेट के अंदर, 250, यानी कि बियरिंग स्ट्रेस की वैल्यू दे रखी है आपको, दैट इज ऑफ 250 न्यूटन पर mm स्क्वायर. दीज आर द बियरिंग स्ट्रेसेस. एंड थर्ड वन इज द वर्किंग स्ट्रेस इन एक्सियल टेंशन. टेंशन में, एक्सियल टेंशन के अंदर, यानी कि बच्चे सिग्मा टी की वैल्यू दे रखी है कितनी, दैट इज ऑफ 156, दैट इज ऑफ 156 न्यूटन पर mm स्क्वायर, 156 न्यूटन पर mm स्क्वायर. क्लियर हुआ. 40 मार्क्स का प्रॉब्लम था, बड़ा आसान सा सवाल है. सुनो प्रॉब्लम में क्या पूछ रहा है आपसे, बड़ा आसान सा क्वेश्चन. सुनो बच्चों, सभी लोग इधर इधर देखो पहले ध्यान से. सभी देखो प्रॉब्लम में क्या बोल रहा है. प्रॉब्लम में बच्चे ये बोल रहा है कि भाई दो प्लेट्स थी मेरे पास. नाउ वी हैव द टू प्लेट्स. एक प्लेट मेरे पास ये है 12 mm की, और एक दूसरी प्लेट एक और है मेरे पास 12 mm की. नाउ दिस इज द सेकंड प्लेट. ठीक है, ये दो प्लेट थी जिनकी थिकनेस कितनी है बच्चे, नाउ दे आर ऑफ 12 mm थिक. ये कितनी है, 12 mm थिकनेस की दोनों प्लेट्स. ठीक है, नाउ दे आर ऑफ 12 mm थिक प्लेट्स. क्लियर है बच्चे, अरे क्लियर है. ये इसकी भी थिकनेस कितनी है, नाउ दिस इज ऑफ द 12 mm. ठीक है, नाउ दिस इज ऑफ 12 mm, और ये भी कितनी है, ये भी मेरी 12 mm की थिकनेस की. नाउ दिस इज आल्सो द 12 mm थिकनेस, दिस इज आल्सो द 12 mm थिकनेस. इन दोनों को आपस में लैप जॉइंट के थ्रू कनेक्ट किया है, और जिसका डायमीटर, नाउ द डायमीटर कितना दिया है, नाउ द डायमीटर ऑफ द बोल्ट दैट इज गिवन एज ऑफ 20 mm. क्लियर, कितना दिया हुआ है, 20 mm दिया हुआ है. ये दिया है ना. सुनो इधर, a single riveted lap joint is used to connect 12 mm thick plate by providing 20 mm diameter rivet. 20 mm diameter की रिवेट्स में पर पिच लेंथ, पिच जो दी है, नाउ पर पिच, पिच की वैल्यू कितनी दे रखी है बच्चे, 50 mm दे रखी है. नाउ पर पिच, पिच की वैल्यू कितनी दे रखी है, 50 mm. एट 50 mm पिच, डिटरमाइन द स्ट्रेंथ ऑफ द जॉइंट एंड जॉइंट एफिशिएंसी. वही एक क्वेश्चन बनता है जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया है. एक ही सवाल आपसे पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है कि जॉइंट की स्ट्रेंथ कितनी होगी, यानी पीजे की वैल्यू कितनी होगी, एंड एफिशिएंसी ऑफ द जॉइंट, जॉइंट की एफिशिएंसी कितनी होगी. यही दो क्वेश्चन पूछने की उसने कोशिश की. बड़ा आसान सा सवाल, बड़ा आसान क्वेश्चन है. ऐसे क्वेश्चन में फर्दर बहुत सारे क्वेश्चन आपको करा चुका हूं बच्चे, आपको याद आ रहा होगा. तो नाउ यू कैन सी, आपको जॉइंट की स्ट्रेंथ बतानी है बच्चे, और जॉइंट का क्या बताना है आपको, एफिशिएंसी बतानी है. क्लियर है. नाउ सुनो इधर, अब सबसे पहली बात मैंने आपको बताया हुआ है कि भाई अगर आपको जॉइंट की स्ट्रेंथ निकालनी हो, इफ यू वांट टू कैलकुलेट द स्ट्रेंथ ऑफ द जॉइंट दैट इज पीएस, तो क्या लेते हैं, शियरिंग स्ट्रेंथ. सॉरी, जस्ट ए मिनट. अगर आपको जॉइंट की स्ट्रेंथ कैलकुलेट करनी है या पीजे की वैल्यू, तो शियरिंग स्ट्रेंथ, बियरिंग स्ट्रेंथ, एंड यू हैव टू कैलकुलेट द फर्दर शियरिंग, बियरिंग, एंड लास्ट वन इज द टेयरिंग और टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ द प्लेट. इन तीनों में जो भी मिनिमम वैल्यू होती है, इन तीनों में बच्चे जो भी मिनिमम वैल्यू होती है, वही मेरी जॉइंट की स्ट्रेंथ होती है. क्लियर है. नाउ सुनो अब इधर फर्दर, इधर देखो, अगर मुझे शियरिंग स्ट्रेंथ निकालनी है, नाउ शियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट. ठीक है, नाउ शियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट. शियरिंग स्ट्रेंथ के लिए मैंने क्या बताया हुआ, शियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट. क्लियर है बच्चे. WSM की बात कर रहा है, तो WSM में मैं बात करूंगा, तो मैं जब WSM के अंदर आपसे बात करूंगा तो शियरिंग स्ट्रेंथ PS कैसे निकालते हैं,
एवरेज स्ट्रेस इनटू एरिया। पर पिच की बात कर रहा है तो एक पिच के अंदर एक रिवेट आती है, तो डायमीटर ऑफ द रिवेट सॉरी एरिया ऑफ द शेयरिंग एरिया ऑफ द रिवेट इनटू स्ट्रेस। स्ट्रेस किसमें? शेयरिंग में स्ट्रेस। यही फॉर्मूला होता है। एरिया कितना होगा? एरिया होगा दैट इज ऑफ पाई बाई 4 इंटू डी नॉट का स्क्वायर। डी नॉट क्यों ले रहे हैं? डी नॉट बच्चे मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जब रिवेट हम यूज करते हैं तो रिवेटिंग के बाद वो जो रिवेट होती है वो पूरा होल डायमीटर को कवर कर लेती है। तो रिवेट में क्या लेते हैं? ग्रोस डायमीटर इनटू शेयरिंग स्ट्रेस। क्लियर है? अब ऊपर आओ, इधर देखो। अब इधर बताओ बच्चे मेरे को 20 mm की रिवेट थी। अगर मेरे को इसको ग्रोस डायमीटर निकालना हो तो मैंने बताया था अगर डायमीटर ऑफ द रिवेट लेस देन इक्वल टू 25 mm है, अगर डायमीटर ऑफ द रिवेट लेस देन इक्वल टू 25 mm है तो जो ग्रोस डायमीटर होता है वो कितना होता है? उसमें 1.5। ग्रोस डायमीटर कैसे निकालते हैं? गिवन डायमीटर में 1.5 और एक्स्ट्रा ऐड कर देते हैं, यानी कि 21.5, यानी कि 21.5। क्लियर है? तो डी नोट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? नाउ डी नोट इज इक्वल टू 21.5। क्लियर है? नाउ शेयरिंग स्ट्रेस PS, नाउ शेयरिंग स्ट्रेस PS इज इक्वल टू हाउ मच? दैट इज ऑफ पाई बाई 4 मल्टीप्लाई में 21.5 का स्क्वायर इनटू शेयरिंग स्ट्रेस। ठीक है? इनटू शेयरिंग स्ट्रेस। शेयरिंग स्ट्रेस की वैल्यू की अगर मैं बात करता हूं तो शेयरिंग स्ट्रेस कितना दिया है? 80 दे रखा है आपको। शेयरिंग स्ट्रेस की वैल्यू कितनी दे रखी है? नाउ शेयरिंग स्ट्रेस वैल्यू इज गिवन एज 80। क्लियर है? इसको आप सॉल्व कीजिए। नाउ यू हैव टू ट्राई टू कैलकुलेशन पाई बाई 4 मल्टीप्लाई में 21.5 का स्क्वायर मल्टीप्लाई में 80। किलो न्यूटन में लेना है तो 10⁻³ से डिवाइड कर दूंगा तो आंसर आया 29.04। ठीक है? तो जो बच्चे शेयरिंग स्ट्रेस मेरी आ गई PS दैट इज कमिंग आउट टू बी ऑफ 29.04। नाउ दिस इज द वैल्यू ऑफ द शेयरिंग स्ट्रेस। कितना आ रहा है शेयरिंग स्ट्रेस? नाउ 29.04 इतने किलो न्यूटन। क्लियर है? क्लियर बच्चे? नाउ सेकंड ऑप्शन, पहला शेयरिंग निकाला मैंने। नाउ दूसरा मैं निकालूंगा दैट इज बियरिंग स्ट्रेंथ। नाउ सेकंड वन इज दैट इज बियरिंग स्ट्रेंथ, दैट इज द बियरिंग स्ट्रेंथ, दैट इज बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट, बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट इन जॉइंट। जॉइंट के अंदर बियरिंग स्ट्रेंथ कितनी होगी? किसकी? रिवेट की। कैसे निकालते हैं बियरिंग स्ट्रेस? तो बियरिंग स्ट्रेस के लिए भी मैंने बताया था बियरिंग स्ट्रेंथ होती है PB। कैसे निकालेंगे? बियरिंग स्ट्रेस इनटू बियरिंग एरिया, बियरिंग स्ट्रेस इनटू बियरिंग एरिया। बियरिंग एरिया कितना होता है? एज यू नो, आपने पढ़ा है बियरिंग एरिया, तो डी नोट इनटू थिकनेस, दिस इज द बियरिंग एरिया एंड बियरिंग स्ट्रेस इज द सिग्मा B। यही होता है बच्चे। डी नोट क्यों लेना? क्योंकि रिवेट यूज करा और रिवेटिंग प्रोसेस के बाद वो ग्रोस डायमीटर हो जाता है रिवेट का। क्लियर है? नाउ PB की अगर मैं बात करूं, नाउ PB इज इक्वल टू ग्रोस डायमीटर कितना है? 21.5। थिकनेस की बात करूंगा तो 12 mm की प्लेट थी दोनों, तो 12 इनटू बियरिंग स्ट्रेस। बियरिंग स्ट्रेस की वैल्यू देख लेते हैं बच्चे। बियरिंग स्ट्रेस कितना दिया है क्वेश्चन में? नाउ बियरिंग स्ट्रेस में अगर मैं देखूं तो बियरिंग स्ट्रेस कितनी दी है? 250। बियरिंग स्ट्रेस कितनी दे रखी है? 250। नाउ बियरिंग स्ट्रेस की अगर मैं वैल्यू की बात करता हूं तो बियरिंग स्ट्रेस आपको दे रखी है दैट इज ऑफ 250। क्लियर है? यहां से इसकी कैलकुलेशन कर लीजिए। नाउ 21.5 मल्टीप्लाई 12 मल्टीप्लाई में 250 किलो न्यूटन में चाहिएगा तो 10⁻³ से डिवाइड कर दूंगा। तो जो मेरी बियरिंग स्ट्रेस आ रही है PB की वैल्यू आ रही है दैट इज कमिंग आउट टू बी ऑफ 64.5। नाउ द बियरिंग स्ट्रेस इज कमिंग आउट टू बी ऑफ 64.5 इतने किलो न्यूटन। क्लियर है? 64.5 इतने किलो न्यूटन। नाउ दिस इज द वैल्यू ऑफ द बियरिंग स्ट्रेस। क्लियर है? नाउ तीसरा पार्ट है मेरा बच्चे दैट इज द टियरिंग या टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट। नाउ थर्ड पार्ट इज द टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट। नाउ थर्ड पार्ट इज द टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट। ठीक है? प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ बतानी। ठीक है? तो प्लेट की अगर टेंसाइल स्ट्रेंथ बतानी है तो प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए मैंने दो चीजें बता रखी है। कैसे? एक बता रखा है बेस्ड ऑन द ग्रॉस एरिया यील्डिंग और दूसरा बेस्ड ऑन नेट एरिया ऑफ क्रैकिंग। अगर मैं ग्रॉस एरिया यील्डिंग की बात करता हूं तो ग्रॉस एरिया AG इनटू टेंसाइल स्ट्रेस यानी कि सिग्मा T, या फिर नेट एरिया के बेसिस पे बात करूंगा तो A नेट मल्टीप्लाई में इनटू टेंसाइल स्ट्रेंथ सिग्मा T। चूंकि WSM पढ़ रहे हैं वाले LSM तो पढ़ नहीं रहे। ठीक है? इन दोनों में मेरी जो भी मिनिमम वैल्यू होती है, वही टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है प्लेट की। ठीक है? नाउ
अब बच्चे ग्रेस एरिया की बात करेंगे, चूंकि पर पिच लेंथ बात हो रही है तो ग्रोस एरिया भी पर पिच होगा। पिच कितनी थी 50, थिकनेस कितनी है 12, ये मेरा ग्रोस एरिया है इनटू अब इधर देखो टेंसाइल स्ट्रेंथ देख लेते हैं, प्लेट की कितनी गिवन है आपको क्वेश्चन में। नाउ टेंसाइल स्ट्रेंथ की मैं बात करता हूं तो 156 आपको गिवन है। नाउ द टेंसाइल स्ट्रेंथ इज गिवन एज 156, ठीक है। जो टेंसाइल स्ट्रेंथ आपको दे रखी है वो कितनी दे रखी है, दैट इज ऑफ 156, क्लियर है। और नेट एरिया के बेसिस पे पर पिच लेंथ लें तो पिच कितनी है 250, एक पिच में कितना डायमीटर आता है, एक बोल्ट एक रिवेट आती है, एक ग्रोस डायमीटर 21.5 इंटू थिकनेस है 12 मल्टीप्लाई में 156, ये वैल्यू आएगी। तो नाउ 50 मल्टीप्लाई में 12 मल्टीप्लाई में 156, इट इज 93.6 जो मेरी वैल्यू आ रही है। नाउ द टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट पीटी इट इज ऑफ 93.6 इतने किलो न्यूटन, और दूसरा कितना हुआ, दैट इज 50 माइनस 21.5 मल्टीप्लाई 12 मल्टीप्लाई में 156, नाउ डिवाइड बाय 10 की पावर 3, 53.352, नाउ 53.352 इतने किलो न्यूटन, 53.352 इतने किलो न्यूटन। इन दोनों में बच्चे जो भी मिनिमम वैल्यू होगी, इन दोनों में मेरी जो भी मिनिमम वैल्यू होगी वही मेरी क्या हो जाएगी, नाउ टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट हो जाएगी। नाउ टेंसाइल इन दोनों में मिनिमम कितना है, नाउ 53.352, यही होगा 53.352 इतने किलो न्यूटन। नाउ द वैल्यू इज कमिंग आउट टू बी इतने किलो न्यूटन, ठीक है। तो पहला टास्क मेरा पूरा हो गया, यहाँ से अगर मैं बात करता हूं जॉइंट की स्ट्रेंथ की, जॉइंट की स्ट्रेंथ कितनी है, तो उसके लिए मैंने आपको बताया था कि भाई तीनों का मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। यानी कि जॉइंट ऑफ द स्ट्रेंथ पीएस मतलब आपकी जो शियरिंग स्ट्रेंथ है, शियरिंग स्ट्रेंथ कितनी है 29.04, ठीक है। नाउ शियरिंग स्ट्रेंथ आ रही है बच्चे, दैट इज 29.04 इतने किलो न्यूटन। और बियरिंग स्ट्रेंथ की बात करता हूं तो बियरिंग स्ट्रेंथ कितनी है 64.5, बियरिंग स्ट्रेंथ आ रही है दैट इज ऑफ 64.5। नाउ बियरिंग स्ट्रेंथ की अगर बच्चे मैं बात करता हूं तो बियरिंग स्ट्रेंथ मेरी कितनी आ रही है 64.5 इतने किलो न्यूटन। एंड नाउ द टीयरिंग और टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ द प्लेट, अगर मैं टेंसाइल स्ट्रेंथ की बात करता हूं तो वो मैंने कैलकुलेट करके कितनी निकाली है, नाउ इट इज 53.352, ठीक है। चलो ये वैल्यू पुट कर दो 53.352, ठीक है। नाउ द वैल्यू इज 53.352 इतने किलो न्यूटन। लेकिन जॉइंट की जो स्ट्रेंथ होगी वो तो इन तीनों का मिनिमम वैल्यू होगी कि नहीं, तो जो मिनिमम वैल्यू है, नाउ द मिनिमम वैल्यू की अगर मैं बात करता हूं तो इन तीनों में मिनिमम क्या है बच्चे, इन तीनों में मिनिमम क्या है 29.04। नाउ 29.04 इज द जॉइंट स्ट्रेंथ, 29.04 इज द जॉइंट स्ट्रेंथ। तो जॉइंट की स्ट्रेंथ मेरी कितनी आ गई 29.04 इतने किलो न्यूटन, क्लियर है। जॉइंट की स्ट्रेंथ आ गई मेरी 29.04, क्लियर बच्चे, अरे क्लियर है, जॉइंट की स्ट्रेंथ आ गई। नाउ नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा है इफिशिएंसी, कि भाई इसका इफिशिएंसी कितना होगा। नाउ सेकंड वन ही इज आस्किंग अबाउट यू द इफिशिएंसी, यानी कि इफिशिएंसी ऑफ द जॉइंट, यानी कि वो ईटा जे की बात करता है। और अगर मैं इफिशिएंसी ऑफ द जॉइंट की बात करूं, अगर मैं इफिशिएंसी ऑफ द जॉइंट की बात करता हूं तो क्या होती है इफिशिएंसी ऑफ द जॉइंट, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या होती है, नाउ स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट टू द स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट, क्या होती है स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट टू द स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट टू द स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट टू द स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट की स्ट्रेंथ। और अगर मेरे को परसेंटेज में चाहिए, बच्चे परसेंटेज में चाहिए तो मल्टीप्लाई में 100, परसेंटेज में चाहिए तो मल्टीप्लाई किससे कर दूंगा, मैं 100 से कर दूंगा, क्लियर हुआ। नाउ अगर मैं बच्चे यहाँ से नाउ इफिशिएंसी ऑफ द जॉइंट ईटा जे की बात करता हूं तो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट की स्ट्रेंथ कितनी आई थी मेरी, दैट इज 29.04। नाउ 29.04 क्लियर है, डिवाइड बाय स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट कैसे निकालते हैं भाई, पर पिच निकालने हैं तो पिच है 50, थिकनेस है 12, और वो कितनी दी है टेंसाइल स्ट्रेंथ। नाउ टेंसाइल स्ट्रेंथ कितनी थी, दैट इज देख सकते हैं क्वेश्चन के अंदर कितनी थी 156, वैसे भी हम निकाल चुके हैं, मैं तुम्हें बता देता हूं नीचे में
जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है प्लेट की, स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट जो होती है वो एक्चुअली में ये होती है बच्चे, स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट ये होती है। मैं पहले भी आपने क्वेश्चन बता चुका हूँ। इसकी वैल्यू कितनी आ रही थी? इसकी वैल्यू आ रही है 93.6। आप डायरेक्ट भी वैल्यू पुट कर सकते हैं। ठीक है, कितनी थी ये होती है? नाउ दिस इज द स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट। ठीक है, नाउ दिस इज द स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट। ठीक है बच्चे, ये आपकी स्ट्रेंथ होती है सॉलिड प्लेट की। कितनी है? 93.6। कितनी होती है? नाउ दैट इज द 93.6। आप डायरेक्ट भी यहाँ पे इसको वैल्यूज को पुट कर सकते हो। नाउ यू पुट द डायरेक्ट वैल्यू। कितनी? दैट इज 93.6। चूंकि परसेंटेज में चाहिए तो मल्टीप्लाई 100। क्लियर है? नाउ 29.04 डिवाइडेड बाय 93.6, परसेंटेज में चाहिए तो मल्टीप्लाई 100। तो जो इफिशियंसी ऑफ द जॉइंट आ रहा है ईटा जे की वैल्यू आ रही है दैट इज ऑफ 31.02। कितनी वैल्यू आ रही है? नाउ 31.02। ठीक है, नाउ द वैल्यू इज 31.02 इतने परसेंट। कितनी वैल्यू आ रही है? 31.02 इतने परसेंट। ये मेरी इफिशियंसी आ गई जॉइंट की। क्लियर है? देखो 40 नंबर का प्रॉब्लम था एंड 40 नंबर के वैसे लायक तो नहीं था ये प्रॉब्लम, फिर भी उसने क्वेश्चन में पूछ लिया आपसे। इस तरह के क्वेश्चन वो कर सकता है। बड़े आसान होते हैं WSM के, और मैं पहले ही बता चुका हूं कि अगर आपको चीजें क्लियर हैं तो WSM में कोई ज्यादा बेसिक डिफरेंस नहीं है। बस चीजें आपको पता होनी चाहिए। अगर चीजें आपको पता है तो यू कैन मैनेज, आप इजीली मैनेज कर सकते हो सभी चीजों को। ठीक है, चलो इसको नोट कर लो। यू हैव टू नोट डाउन दिस प्रॉब्लम। आप इसको नोट कर लो बच्चों। पहले फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू नोट डाउन दिस पोर्शन। कर लिया? आफ्टर दैट यू हैव टू नोट डाउन दिस। पहले लेफ्ट वाला पार्ट नोट करना। आफ्टर दैट यू हैव टू नोट डाउन दिस। ये कर लिया? आफ्टर दैट बियरिंग स्ट्रेंथ वाला पोर्शन नोट कर लेना है। ठीक है, एंड देन यू हैव टू नोट डाउन द टीयरिंग या टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट। ये वाला पोर्शन नोट कर लेना है। ठीक है, टेंसाइल स्ट्रेंथ आ गई थी। देन उसके बाद मैंने क्या बताया था आपको? ठीक है, then next is the joint की स्ट्रेंथ कितनी होगी? नाउ द इफिशियंसीज। ठीक है, 31.02। क्लियर? क्लियर है सभी को? चलो ओके, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।